फिर से एक नई वीडियो लेके आ चुकी हूँ। आज की वीडियो जो फैंस के ऊपर रहने वाली है, जिसमें आपको फैंस की अलग अलग वैरायटी मिलने वाली है। तो चलिए मिलते हैं आगे ऑनर से। हेलो मैम। हेलो मैम, आज का वीडियो में स्पेशल क्या लेके आई हैं आप? आज की वीडियो में स्पेशली जो आइटम है हमारा वो फैन है। ओके। फैंस की कलेक्शन हम आपके लिए लेके आए हैं। उसके अलावा अदर आइटम भी हैं हमारे, जैसे कि हमारा वायर हो गया। वायर के भी कलेक्शन सारे आपको मिल जाएंगे। किसी भी तरीके के वायर चाहिए, किसी भी साइज़ की वायर चाहिए, वो भी आपको मिल जाएगी। स्पेयर पार्ट्स अगर आपको किसी कस्टमर को चाहिए होंगे वो भी मिल जाएंगे। बाकी मेन वीडियो हमारी फ़ैन पे है, तो फ़ैन के बारे में आपको बता देती हूँ। हमारे जो फ़ैन है ये हम खुद मैन्युफैक्चर करते हैं। वैसे सारे प्रोडक्ट ही हम खुद मैन्युफैक्चर करते हैं। तो सभी कलर में आपको फ़ैन मिल जाएंगे, कोई भी कलर अगर आपको चाहिए, क्योंकि क्या होता है कस्टमर को अपने इंटीरियर के हिसाब से चाहिए होता है, डिज़ाइन भी उसका और कलर। तो स्पेशली हम ध्यान में रख के बनाते हैं इनको कि सारे कलर में हो और सारे डिज़ाइन में। इसके अलावा इनकी जो वारंटी रहती है वो 2 साल की रहेगी। 2 साल के अंदर अगर आपको कोई भी इशू आता है तो उसको रिपेयर करके आपको दिया जाएगा। हाँ जी, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पे आपको दिया जा रहा है। छोटे फ़ैन जो हमारे रहेंगे 250 रुपये से शुरू है 550 तक के। और जो बड़े फ़ैन है हमारे, जैसे कि फराटा फ़ैन हो गए, इनका प्राइस हमारा रहता है 450 से 750 तक। तो प्राइस अलग अलग है, तो क्वालिटी अलग, फ़ैन अलग अलग है मैम, क्वालिटी नहीं है। क्वालिटी सेम नहीं? क्वालिटी सेम रहेगी। फ़ैन की डिज़ाइन अलग है। फ़ैन की डिज़ाइन जैसे कोई छोटा डिज़ाइन है, कोई बड़े डिज़ाइन है, किसी में ज़्यादा लागत आती है बनाने में, तो उस हिसाब से। तो ऑर्डर कैसे करना होगा मैम? ऑर्डर मैम स्क्रीन पे आपको नंबर दिया हुआ है, उस पर आप कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, उसके बाद ऑर्डर कर सकते हैं। पिन नंबर आपको शो करना पड़ता है। ऑल ओवर इंडिया में हमारा डिलीवरी होता है, कि कहीं से भी ऑर्डर कर सकते हैं आप। तो पेमेंट COD रहेगी या ऑनलाइन करनी होगी मैम? ऑनलाइन आपको करनी होती है, पेटीएम या गूगल पे के थ्रू या बैंक ट्रांसफ़र। हाँ जी, कैश ऑन डिलीवरी नहीं रहेगी। हाँ जी। तो आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू मैम। हाँ जी, थैंक यू।